देखो बच्चों, ये है एक्सकवेटर। एक्सकवेटर को मिट्टी खोदने वाली मशीन कहते हैं। ये मिट्टी खोदता है और एक साइड पर लगा देता है। देखो बच्चों, ये है डंप ट्रक। डंप ट्रक को मिट्टी ले जाने वाली गाड़ी कहते हैं। ये मिट्टी या रेत को पीछे से गिरा देता है। देखो बच्चों, ये है बुलडोजर। बुलडोजर को मिट्टी धकेलने वाली मशीन कहते हैं। ये जमीन को बराबर कर देता है। देखो बच्चों, ये है क्रेन। क्रेन को भारी सामान उठाने वाली मशीन कहते हैं। ये सामान को ऊपर उठाकर रखती है। देखो बच्चों, ये है सीमेंट मिक्सर। सीमेंट मिक्सर को सीमेंट मिलाने वाली गाड़ी कहते हैं। ये सीमेंट को घुमाकर मिक्स करता है। देखो बच्चों, ये है बैक हो लोडर। बैक हो लोडर को खोदने और उठाने वाली मशीन कहते हैं। ये मिट्टी खोदता भी है और उठाता भी है। देखो बच्चों, ये है लोडर। लोडर को मिट्टी उठाने वाली मशीन कहते हैं। ये मिट्टी को उठाकर आगे ले जाता है। देखो बच्चों, ये है रोड रोलर। रोड रोलर को सड़क दबाने वाली मशीन कहते हैं। ये सड़क को मजबूत बनाता है। देखो बच्चों, ये है ग्रेडर। ग्रेडर को जमीन हमवार करने वाली मशीन कहते हैं। ये जमीन को सीधा करता है। देखो बच्चों, ये है फोर्कलिफ्ट। फोर्कलिफ्ट को सामान उठाने वाली मशीन कहते हैं। ये भारी सामान को उठाकर रख देता है। देखो बच्चों, ये है टावर क्रेन। टावर क्रेन को ऊंचा सामान उठाने वाली मशीन कहते हैं। ये सामान को ऊंची जगह पर रखती है। देखो बच्चों, ये है कंक्रीट पंप। कंक्रीट पंप को कंक्रीट पहुंचाने वाली मशीन कहते हैं। ये कंक्रीट को दूर तक पहुंचाता है। देखो बच्चों, ये है असफाल्ट पेवर। असफाल्ट पेवर को सड़क बनाने वाली मशीन कहते हैं। ये सड़क पर असफाल्ट बिछाता है। देखो बच्चों, ये है कंपैक्टर। कंपैक्टर को जमीन दबाने वाली मशीन कहते हैं। ये जमीन को मजबूत करता है। देखो बच्चों, ये है स्किड स्टीयर लोडर। स्किड स्टीयर लोडर को छोटी मिट्टी उठाने वाली मशीन कहते हैं। ये मिट्टी को उठाकर रखता है। देखो बच्चों, ये है खंदक खोदने वाली मशीन। खंदक खोदने वाली मशीन को खंदक बनाने वाली मशीन कहते हैं। ये जमीन में खंदक खोदती है। देखो बच्चों, ये है ड्रिलिंग मशीन। ड्रिलिंग मशीन को सुराख करने वाली मशीन कहते हैं। ये जमीन में सुराख करती है। देखो बच्चों, ये है पाइल ड्राइवर। पाइल ड्राइवर को पाइल गाड़ने वाली मशीन कहते हैं। ये जमीन में मजबूत पाइल गाड़ता है। देखो बच्चों, ये है कंक्रीट कटर। कंक्रीट कटर को कंक्रीट काटने वाली मशीन कहते हैं। ये सड़क या कंक्रीट को काटता है। देखो बच्चों, ये है व्हील लोडर। व्हील लोडर को पहियों वाली लोडर मशीन कहते हैं। ये मिट्टी और पत्थर उठाकर दूसरी जगह ले जाता है।